मैंने बहुत ही मेहनत के बाद फिर से एक नया रोबोट बनाया है जो चलने के साथ उड़ भी सकता है। अबे ये तो हर रोबोट की कहानी है, कुछ नया बता। ये पानी भी पी सकता है। क्यों, दारू नहीं पी सकता क्या? नहीं नहीं, ये दारू नहीं पीता है। दारू तो मैं पीता हूँ, वही पी के तो मैंने इसे बनाया है। आ गई साली चिनार। किसने कहा इसे चिनाल? मैंने बोला किसने कहा इसे चिनाल? नो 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 नो। अरे भाई पर पीछे तो देख। रोबोट साले तेरी तो। हो गया। बेबी खत्म हो गई।